وشهد بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعمه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص فطن الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووطد بالصخور الميادان أرضه أفضل الدين معرفته وكمال معرفته التوحيد هو كمال توحيده الأخلاص له وكمال الأخلاص له نفي صفات عنه لشهادة كل صفة أنها غير الموصوف ولشهادة كل موصوف أنه غير الصفة فمن وصف الله سبحانه فقد قرنه فمن قرنه فقد ثناه فمن ثناه فقد جزاه ومن جزاه فقد أشار إليه ومن أشار إليه فقد عده ومن عده فقد حداه الصلاة والسلام على حبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفي ذنوبنا بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد الذي قيل في شأنه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ثم الصلاة والسلام على أخيه ووزيره وصاحب لوائه وصاحب منبره ووارث علمه غالب على كل غالب مطلوب كل طالب إمام المشارق والمغارب علي بن أبي طالب اللهم صل على محمد وعلى محمد ثم الصلاة والسلام على سائر أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك في كتابه المجيد وهو الفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد صاحبان عزاء جیسے کہ بتایا گیا ہے کہ دو محرم ہیں اور محرم جو ہے اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے ہر مذہب میں یا ہر کمیونٹی میں اپنے سال کی ابتدا خوشی سے کی جاتی ہے مگر اسلامی ایسا سال ہے کہ اس کی ابتدا غم سے کی جاتی ہے تو اس کی حکمت کیا ہے کہ ابتدا غم سے اس لیے کی جاتی ہے سال کی کہ اب سال میں آنے والے کتنے ہی غم کیوں نہ آئے ہم آمادہ ہیں غم اٹھانے اور یہ محرم اور یہ مجالس ہمارے لیے درسگاہیں ہیں یہ صرف ایسا نہیں ہے کہ ہم بیٹھتے ہیں اور چلے جاتے ہیں مجلس کا نام ہے انقلاب ریولوشن اور جس مجلس میں ریولوشن نہیں ہے وہ مجلس مجلس نہیں ہے کیونکہ حسین کا دوسرا نام ہے ریولوشن حسین اگر نہ ہوتے تو نہ آج نماز ہوتی نہ سجدہ ہوتا نہ توحید کا کلمہ پڑھنے والا ہوتا نہ کوئی رسول کو جاننے والا ہوتا تو حسین محسن اسلام ہیں اور یہ مجلسیں جب ہم برپا کرتے ہیں تو ہم حسین ہی سے اور حسین کے اجداد سے وہ سبق دوہراتے ہیں کہ جو حسین کے ماننے والوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ حسینی بننے کے لیے اس سبق کو اپنائیں سبحان اللہ
तो जब हम यहाँ बैठते हैं, when we are sitting in a majlis, it is not that we are only sitting and it's a gathering. It's not a normal gathering. बड़ी पुरनूर गैदरिंग होती है जहां पर हुसैन का जिक्र होता है. और कल भी मैंने गुजारिश की थी कि हमारी आंखें देख नहीं सकती हैं, मगर यहां पर नूरी मलाइका होते हैं और ये ऐसे इंसान हैं. लोगों ने रसूल को कहा ना कि रसूल हम जैसे हैं. क्यों? रसूल ने कहा है आना बशरों में से, मैं तुम्हारे जैसा एक बशर हूं. ये तो लोगों ने याद रखा, मगर किसी को रसूल ने नहीं कहा कि अंतुम मिसली. रसूल ने तो कहा है आना बशरों मिसलुकुम, मगर ये नहीं कहा कि अंतुम मिसली, मैं तो तुम्हारे तेरा एक बशर हूं और तुम मेरे जैसे हो. और लोग इतने अतरा रहे हैं कि रसूल जो है वो हम जैसा है. ये एहसान खुदावंद है कि रसूल को ऐसे बनाया, वसीला बनाया अल्लाह ने, कि जब उससे लेता है तो नूर बन जाता है, जब हम तक पहुंचाता है तो बशर बन जाता है. मोहम्मद जब उससे लेता है तो नूर, और जब हम तक पहुंचाता है तो बशर. और ये एहसान है खुदा का कि उसने मोहम्मद को बशरियत का लिबादा पहनाया. मगर अगर अल्लाह नबी को असली हालत में भेज देता तो हम अंधे हो जाते. भाई जिस नबी के वजीर के नूर की वजह से चांद ने चमकना सीखा, जिस नूर के, जिस नबी के वजीर की नूर की वजह से सूरज को जो है वो रोशनी मिली हो, उस नबी के नूर की क्या हालत होगी. जब सूरज को हम नहीं देख सकते हैं तो नबी के नूर को देखना हमारे लिए मोहम्मद वाले मोहम्मद तो नबी फरमाते हैं मैं तुम्हारे जैसा हूं, मगर ये नहीं कहा कि तुम मेरे जैसे हो. लेकिन कुर्बान जाऊं उस जात के ऊपर कि जो अपने कलाम में भी अली है, जो अपनी रफ्तार में भी अली है, जो अपनी गुफ्तार में भी अली है, जो अपनी इताअत में भी अली है, जो अपनी वफादारी में भी अली है, जो शुजाअत में अली है. सजदा करता है तो अली का सजदा करता है, अगर नमाज पढ़ता है तो अली आला नमाज पढ़ता है, जिहाद करता है तो आला जिहाद करता है. उसको नबी ने कहा कि अंतुम मिसली, बल्कि यही नहीं कहा अंतुम मिन्नी, आप मुझ जैसे हो. तो जब उससे पूछा गया तो वो क्या कहता है, आना गुलामुन मिन अब्दुन मिन अबीदे मुहम्मद. अली कि जिसको रसूल ने अपना नफ्स कहा, जिसको रसूल ने अपना भाई कहा, जिसको रसूल ने अपना वजीर बनाया, वो अली का कहता है कि मैं नबी के गुलामों में से. ये है इंकिसारी. और जितना जितना इंकिसारी आती जाती है उतना उतना रुतबा बुलंद होता है. और ये फर्श अज़हा जमीन के ऊपर बैठना, सारी दुनिया के आराम छोड़कर 10 दिन हम जमीन के ऊपर बैठते हैं, इंकिसारी करते हैं. जितने जितना अज़ादार जमीन के ऊपर बैठता है वो तो बैठ तो जमीन के ऊपर रहा होता है, लेकिन दर्जात उसके अल्लाह बुलंद कर रहा होता है. और यहीं से जो मिलता है वो यहीं से मिलता है और कहीं से आपको नहीं मिलेगा. और ये जो हम यहां पर बैठते हैं ये ट्रेडिशन नहीं है, ये सुन्नत है. ट्रेडिशन जो है हम लोगों के रस्म और रवाज है, ये रस्म और रवाज नहीं है, ये सुन्नत है और सुन्नत मुअक्कदा है, ताकीद है. और इसको जाया नहीं करना चाहिए. जो वक्त मिले उस वक्त में अजमत अज़ादारी को समझकर अजीम बनना चाहिए. यहां पर हम हमारे मसीह खानों ने मसीह भी पढ़े और फातिहा भी कहलवाई. मैंने भी कहा कि फातिहा पढ़े,
तो ये जो है वो हमारा रस्म या रवाज नहीं है, ये सुन्नत है कि अपने अपने मरहूमीन को फातिहा पहुंचाए। अब सवाल ये होता है कि एक फातिहा कितने मरहूम, तो ये एक रोशनी बल्ब कहां कहां तक रोशनी फैलाता है। क्या बात है, क्या नुकता है, ये रोशनी का बल्ब है तो ये रोशनी कहां कहां तक जाती है। तो ये तो इंसान की बनाई हुई रोशनी है, अल्लाह की बनाई हुई रोशनी का सवाब क्यों नहीं फिर दूसरा आप ये देखें कि आपकी यंगस्टर्स की जो है वो मिसाल कि आजकल हम क्या करते हैं, SMS करते हैं। तो जब SMS करते हैं तो एक SMS हजारों तक पहुंच जाता है, पहुंचता है कि नहीं पहुंचता। तो जब इंसान का बनाया हुआ SMS हजारों तक पहुंच जाता है तो अल्लाह का बनाया हुआ सूरह फातिहा लाखों तक क्यों नहीं पहुंचता। मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि। मुझे एहसास है और इल्म भी है, आप लोग माशाल्लाह बहुत ड्यूटीज करते हैं और दुश्वारियां हैं यहां पर, मगर कोई दुश्वारी ऐसी नहीं कि जिसके पास हुसैन, जिसका हल हुसैन के पास ना, वसीला हुसैन को बनाया जाए और दुश्वारियां आसान हो जाए। वसीला बनाया जाए तो दुश्वारियां खत्म हो जाती हैं। मैं अपने भाइयों से, अपनी बहनों से एक गुजारिश किया करता हूं, हालांकि ये मुझे बाद में पढ़ना था लेकिन जहन में अभी आ गया तो अभी का अर्ज कर देता हूं कि ये फर्श अज़ा बिछाते हैं हम और इस पुरसे को हम किसको देते हैं जनाब ज़हरा, हमारा यकीन है कि नहीं है? यकीन है कि हम पुरसा दे रहे हैं जनाब ज़हरा को अपने इस घर, लूटे हुए घर का। तो मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, मेरी बहनों, मेरी माओ, अगर तवज्जो फरमाएं और गौर करें इस बात के ऊपर, मसले हल हो जाएंगे। जहरा का पहलू बहुत शिकस्ता है, वो हमारी वजह से इंतजार करती रहती है कि लोग आए और मुझे मेरे बेटे का पुरसा दें। क्या ये हमारा जमीर गवारा करता है कि सैयदा मेरी वजह से इंतजार करें या मुझे अपनी सारी दुनिया की मशगूलियात को तर्क करके जनाब सैयदा को इंतजार नहीं करवाना चाहिए। देने वाला अल्लाह है और मुसब्बिबुल असबाब भी है और अहले बैत ही वसीला है, उन्हीं के जरिए से, उन्हीं के सबब से हमें मिलता है। तो जिनका जिक्र है फिर हम क्यों उनके ऊपर एतमाद नहीं करते हैं। ये दुनिया की जो दौलतें हैं, ये दुनिया की जो रविशें हैं, वो यहीं रह जाएंगी, लेकर जाएंगे तो नाम हुसैन और जिक्र खुदा। तो अगर हम थोड़ा सा इम्पोर्टेंसी दें तो उधर से भी हमें इम्पोर्टेंसी मिलेगी। दुरूद पढ़े मोहम्मद वा। अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं दो मुहर्रम है और उन्वान जो था या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ साहिबान ईमान। ईमान किसे कहते हैं अगर आपकी तवज्जो हो? ईमान पहुंचने के स्टेप्स हैं, ईमान में दाखिल होने की जो है वो सीढ़ियां हैं। सबसे पहली सीढ़ी है ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ला इलाहा इल्लल्लाह कहने से कुफर की गिलाजतें हटती हैं, अगर आपकी तवज्जो रहे। ला इलाहा इल्लल्लाह कहने से कुफर की गिलाजतें दूर होती हैं, जिस्म पाक होता। मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने से इस्लाम में इंसान दाखिल होता।
अब इस्लाम में तो इंसान दाखिल हो गया है, अभी ईमान बाकी है। तो ईमान में तभी आएगा कि जब अलीयुन वलीयुल्लाह। और ये ला इलाहा इल्लल्लाह इसके अंदर जो कलमे हैं, पहला है ला, सारी जिंदगी हम ला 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 करते रहे तो कोई मसला हल नहीं होने वाला, कोई जो है मकसद ही नहीं है, बेवकूफी है, ला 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 करते रहे। जो हमारे ऊपर एतराजात होते हैं, मैं आपके जोक को देखकर ये जुमले सर्फ करने जा रहा हूं, तो हम ला ला करते रहे तो लोग कहेंगे ये बेवकूफ है, पागल है, मजनून है। और अगर ला इलाहा कह दिया तो ये कुफर हो गया, इल्लाह कह दिया तो मुहम्मल हो गया, बगैर मीने के ला इलाहा इल्ला, ला इलाहा इल्ला, ये जो है वो कोई मकसद है नहीं है, तो जो है आपकी। अब जब अल्लाह आखिर में कहेंगे तो इस्लाम में और ईमान में दाखिल होंगे, तो पहले तीन ला है, इला है, ला है, वो तीनों जो है बेकार है जब तक चौथा नहीं आएगा। ये तीनों ला बेकार है जब तक चौथा नहीं आएगा। जब चौथा अल्लाह आएगा, ला इलाहा इल्लल्लाह, तब जाकर जो है वो इंसान मुसलमान होता है। तो कह लेने दीजिए कि हम काफिर हैं, हम काफिर हैं, कह लेने दीजिए, पता तो तीन के ऊपर चल, पहले तीन वाले बेकार हैं, चौथे वाले जो है वो बाकार हैं। दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले शर्त है। और क्या कलिमा पढ़ लेना ही काफी है मोमिन होने के लिए? कलिमा ही पढ़ लेना काफी है? अगर मोमिन होने के लिए कलिमा पढ़ लेना ही काफी होता तो अल्लाह सुभान व तआला रसूल अरबी को खुम्मे गदीर में ना कहते वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, अल्लाह आपको लोगों के शर से बचाएंगे। हाजी भी थे, सिर्फ मुसलमान नहीं थे, हाजी थे, रसूल के साथ जिंदगी गुजारी, रसूल के साथ सफा और मरवा किया, रसूल के साथ शैतान को पत्थर मारे, रसूल के साथ जो है वो मिना और अराफात मुज़दलिफा में गए, मगर अल्लाह कहता है वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास, बताना चाहता है कि ये जितने रसूल के साथ आए हैं सब के सब जो है वो मोमिन नहीं है। ये कैसे हो सकता है रहमत के साथ हो और मोमिन ना हो? यहाँ गुजारिश है कर दूं, अगर आप एक दुरूद जो है वो बैतुल्ला में बुत थे तो जो अगर आपकी रहेगी तो मैं पढ़ूंगा। और मेरा ये यकीन है हम क्वांटिटी नहीं क्वालिटी देखते हैं, क्वांटिटी कम हो क्वालिटी अच्छी हो तो हमें किसी का कोई गम नहीं है। तो क्वालिटी माशाल्लाह अच्छी है, पुर नूर महफिल है, साहिबान ज़ौक अहबाब है, साहिबान शौक है, साहिबान मारिफत है आप अहबाब, इसलिए तो ये आपने मरकज भी बनाया है और मजलिस भी बर्पा कर रहे हैं। तो आपके इस ज़ौक को देखकर जुमले सर्फ करने जा रहा हूं कि बैतुल्ला में बुत थे, घर किसका था? अल्लाह, अल्लाह का था। तो अल्लाह नबी से बड़ा है कि नहीं? तो उस घर में जो बुत थे जब वो बुत निकाले गए तोड़े गए तो क्या वो बुत बुत नहीं थे? क्या वो बुत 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 ही थे। तो जब अल्लाह का घर बुतों को बुत जो है बुतों से जो है उनको दूसरी शक्ल नहीं दे रहा है तो नबी के साथ जो रहने वाले थे वहां मुशरिक भी थे मुनाफिक भी थे। इसीलिए अल्लाह ने कहा वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास, ए नबी घबराओ नहीं, बल्लिग पहुंचा दो मेरा पैगाम, अल्लाह आपको लोगों के शर से बचाएगा। मालूम हुआ कि ये जितने हज करने वाले थे ये सब हाजी नहीं थे। या हादरी, या हादरी, या
محمد والے محمد صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد سبحان اللہ سبحان اللہ سب حاجی نہیں تھے بت جو ہیں جملے صرف کرنے جا رہا ہوں زاہد بھائی ڈاکٹر صاحب بت جو ہیں ان بتوں سے اگر ہم پوچھیں یہ بزرگوں کی باتیں ہیں جو آپ تک منتقل کر رہا ہوں کہ اے بتو تمہیں لوگ پوچھتے ہیں تم میں کیا کمال ہے بتو تم کو جو لوگ پوچھتے ہیں تم میں کیا کمال ہے تو بت پلٹ کر جواب دیں گے کہ بغیر کمال کے کوئی نہیں پوچھتا ہے ہمارے اندر بہت بڑا کمال ہے وہ کیا کمال ہے کمال یہ ہے کہ ہم ہیں پتھر ہم حرکت نہیں کر سکتے کمال یہ ہے کہ اگر ہمیں میدان جنگ میں رکھ دیا جائے ہم ٹوٹ جائیں گے پاش پاش ہو جائیں گے ریزا ریزا ہو جائیں گے میدان چھوڑ کر سبحان اللہ ہم میدان چھوڑ کر نہیں بھاگیں گے تو یہ بتوں کے اندر یہ کوالٹی تھی کہ وہ جہاں پر تھے تھے اور نبی کے ساتھ رہنے والے نبی کو اکیلا چھوڑ جانے والے وہ آج اگر کہیں کہ ہم نبی کے وارث ہیں تو پھر وہ وارث کہاں جائے گا کہ جو ہر لمحہ نبی کے ساتھ رہا جس نے آنکھ کھولی تو آغوش نبی میں انشاءاللہ کبھی فرصت ملی تو عرض کروں گا آج جو گزارش کرنا ہے اور یہی ایام ہیں گزارش کرنے کے کہ ذکر حسین ہو رہا ہے اور حسین کا دوسرا نام ہے انقلاب اور انقلاب اپنی زندگی میں اگر نہیں آ رہا ہے تو مجالس سے ہمیں فائدہ نہیں دے رہی ہیں اور اس مجلس سے ہمیں بھرپور فائدہ لینا چاہیے کہ میں اگر میرے اندر کوئی کوتاہی تھی جب میں محفل میں آیا اور عزا خانے میں آیا امام بارگاہ میں آیا تو وہ خامی جب تھی تو اس دروازے تک تھی جب میں یہاں سے جاؤں تو وہ خامی میں ساتھ لے کر نہ جاؤں یہ ہے حسین اور حسین کون حسین کل بھی گزارش کی تھی کہ حسین وہ حسین ہے کہ جو نبی کی زبان چوس چوس کے بڑا ہوا ہے قرآن میں ہم پڑھتے ہیں کہ قرآن اتنا وزنی ہے اتنا ثقیل ہے کہ اگر وہ پہاڑوں کے اوپر نازل کر دیا جاتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے یہ قرآن اس کے اندر موجود بھی ہے اب آیت میرے ذہن میں نہیں ہے تو قرآن اتنا ثقیل ہے اتنا اہم ہے اور اتنا متبرک ہے کہ اگر پہاڑوں کے اوپر خدا نازل کر دیتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتے تو قربان جاؤں اس محمد کے سینے کے اوپر اس محمد کے دل کے اوپر کہ ایک نہیں دو قرآن پڑھتے رہے ایک قرآن ناطق اور ایک قرآن صامت قرآن صامت دل کے اندر پلتا رہا سینے کے اندر پلتا رہا اور قرآن ناطق سینے کے اوپر پلتا رہا قرآن ناطق قرآن صامت کے الفاظ رسول کی زبان کے ساتھ کھیلتے رہے اور قرآن ناطق رسول کی زبان چوس چوس کر بڑا ہوتا رہا محمد محمد وہ حسین دنیا میں آتا ہے تو جب وہ دنیا میں آ رہے ہوتے ہیں تو اللہ حکم دیتا ہے جنت کی ایک حور کو جس کا نام ہے لعبہ اور وہ لعبہ کی خاصیت یہ ہے کہ جنت کے سب سے اعلی مقام پہ سب سے اونچے مقام پر بلندی پہ لعبہ اور اللہ نے اس لعبہ کو 70,000 کنیزیں عطا کی 70,000 محل عطا کی اور ہر محل میں 70,000 کمرے ہیں لعبہ کو
70,000 कनीजे, 70,000 कमरे, 70,000 महल, और ये जन्नत में जब झांकती है तो उसकी नूरानियत की वजह से जन्नत मुनव्वर हो जाती है। तो जो चाहता हूं आपकी जुमले सर्फ करने जा रहा हूं, ये तारीख है, रिवायात। तो जब हुसैन दुनिया में आ रहे होते हैं तो अल्लाह ने इसी लोबा को हुक्म दिया कि जाओ दरे बतूल के ऊपर, आज लोबा बनकर नहीं जाना, आज जहरा की कनीज बन के जाओ, क्योंकि हुसैन आ रहे हैं। और जब लोबा पहुंची जनाब जहरा की खिदमत में तो जनाब जहरा ने देखा ये लोबा और ये एक मामूली सा घर। तो लोबा ने जब जहरा को देखा और अर्ज की के बिन्त रसूलुल्लाह, मैं आज वो लोबा बन के नहीं आई हूं, मैं तो आपकी कनीज बन के आई हूं, मैं तो हुसैन की दाया बन के आई हूं। और वो लोबा के जिसके नूर की वजह से जन्नत मुनव्वर हो जाती थी, जब हुसैन दुनिया में आए तो हुसैन के नूर की वजह से लोबा की रोशनी मंदम हो गई। वो लोबा, और जब हुसैन आए दुनिया में, अल्लाह ने मलाइका को हुक्म दिया, जिब्रील को हुक्म दिया कि जिब्रील जाओ दरे रसूल के ऊपर, दरे बतूल के ऊपर, और अकेले नहीं जाना, मलाइका की सफों को लेकर जाना है, और जाकर रसूल को हुसैन की मुबारकबाद देना है, और एक दो दिन नहीं, 7 दिन हुसैन की मुबारक के लिए जिब्रील अफवाज के साथ, मलाइका के साथ जा रहे हैं। एक दिन हुआ यह कि जब गुजर रहे थे तो एक फरिश्ता फुतरस नामी, उसने जब देखा जिब्रील को और पुकार कर कहा, जिब्रील कभी हम तुम्हारे साथी थे, आज हमारे मुश्किल है, हम जो है वो उड़ नहीं सकते, कहां कि ये जो है वो तुम सैर के लिए जा रहे हो। तो जिब्रील ने कहा कि आज हम फातिमा के घर मुहम्मद को हुसैन की मुबारकबाद देने जा रहे हैं। तो जिब्रील से फुतरस ने कहा कि ए फुतरस, ए जिब्रील, हमें भी ले चलो। तो फुतरस को जिब्रील के साथ पहुंचाया गया दरे जहरा पे। तो जो चाहता हूं आपकी, तो जब वहां पहुंचे, सलाम किया, मुबारकबाद दी, हुजूर ने पूछा कि ये कौन, कहा कि ये फुतरस है, इसके बालों पर जल गए थे, छीन लिए गए थे। तो दुआ करें इसके लिए कि इसके बालों पर वापस आ जाए। तो रसूल ने क्या किया, जिब्रील से कहा कि फुतरस को ले जाओ गहवारे हुसैन के साथ, किसके साथ मस करो, गहवारे हुसैन के साथ। तो गहवारा गाय का बनता है, लकड़ी का, लकड़ी के गहवारे के साथ मस करो। और मस करने के बाद जब मुदर मस हुआ तो रसूल ने हाथ बुलंद किए और कहा, अल्लाहुम्मा बेहक हादल मौलूद, ए बारे इलाहा, इस मौलूद के सदके इसकी गलती को माफ कर दे। या रसूल अल्लाह, आपने अपनी नबुव्वत का वास्ता क्यों नहीं दिया। या रसूलुल्लाह, आपने अपनी नबूवत का वास्ता क्यों नहीं दिया, आप रहमतुल आलमीन है, आप दुआ कर दें तो दुआ पूरी हो जाए, आपने ये मौलूद का वास्ता क्यों दिया। नबी बताना चाहते हैं कि मुझ तक अगर आना है तो हुसैन के जरिए, अगर तुम चाहते हो कि मुझ तक पहुंच सको तो तुम्हें हुसैन का सहारा लेना पड़ेगा। और मैं ये बताना चाहता हूं कि हुसैन इतना अजीम है कि अगर वो लकड़ी हुसैन के साथ मस कर दी जाए तो उस लकड़ी के साथ कोई मस हो जाए तो उसके दर के ओला की माफी हो जाती है। ये निस्बत है हुसैन की, मामूली नहीं है हुसैन कि लकड़ी उसके साथ मस कर दो। तो जब लकड़ी मंसूब हो गई हुसैन के साथ तो अगर मलक जो है, नूरानी मखलूक है मलक,
उस नूरानी मखलूक को एक बशर के सदके में शफा मिलती है। तो ज़दारों एक जुमला अर्ज करूं, अगर एक नूर को गहवारे हुसैन से माफी मिल सकती है, अगर नूर को गहवारे हुसैन से माफी मिल सकती है, तो हम गुनहगारों को मजलसे हुसैन से माफी नहीं मिल सकती। दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो जिब्रील ने जब मस कर दिया, रसूल ने दुआ कर दी, फुतरोस के बालों पर वापस आए, उड़ना शुरू किया। हाल फिर वही है, पहले भी कहता था मम्मिथली कौन है मेरे जैसा, आज भी कहता है मम्मिथली, मगर उसके कहने में और आज के कहने में फर्क है। उस वक्त कहता था मेरे जैसा कौन है, मेरे जैसा कौन है, तकब्बुर आता था, आज कहता है मेरे जैसा कौन है, अल अतीकुल हुसैन, मैं हुसैन का आजाद करता हूँ। उसमें तकब्बुर था, कौन है मुझ जैसा, लफ्ज आज भी वही है, कौन है मुझ जैसा, मगर एक एडिशन साथ में कर रहा है, अनातिकुल हुसैन, मैं हुसैन का आजाद करदा हूं, हुसैन के माफी शुदा हूं, हुसैन का बख्शिंदा हूं। तो इसमें इंकिसारी आ गई है, तो इंकिसारी ने फिर उस नूर को बाल पर वापस अता किए। तो अज़ादारो, अगर हम हुसैनी बनना चाहते हैं तो हमें यह फख्र होना चाहिए कि हम हुसैनी हैं। हम हुसैनी हैं और यकीनन हम हुसैनी हैं और हम सफीर हुसैन हैं। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम गालिबन इमाम है, एक आया मोमिन तो कहने लगा मौला हम आपके मानने वाले हैं। अच्छा मौला, हम आपके अजदाद की और आपके अकवाल की जो है वो नकल करते हैं। तो इमाम ने फरमाया कि आज के बाद तुम हमारे अकवाल बयान नहीं करोगे। मासूम का कौल कि आज के बाद हमारे अकवाल बयान नहीं करोगे। मौला फिर ये दुनिया तक पहुंचेंगे कैसे? तो इमाम ने कहा कि मजा ये है कि आज के बाद जुबान खामोश रहे, किरदार बोले। किरदार बोले, और इंग्लिश में भी आप लोग जो है वो सुनते रहते होंगे, सुना भी होगा, एक्शन स्पीक लाउडर देन द वर्ड्स, कि किरदार बोलता है। अगर हमने हुसैनी बनना है तो हमें जुबान खोलने की जरूरत नहीं है, हमारे एक्शन से पता चलना चाहिए कि ये अली वाला है या हुसैन वाला है। और अगर हमारा एक्शन तजाद कर रहा है, जुबान कुछ कह रही है, एक्शन कुछ कह रहा है, तो यह मुनाफिकत है, ये मुनाफिकत है, और मुनाफिकों की जन्नत में कोई जगह नहीं है। हमारा किरदार अगर हुसैनी है तो हम हुसैनी हैं, और अगर हमारा किरदार हुसैनी है तो हम जन्नती हैं, और अगर हमारा किरदार हुसैनी है तो इस अज़ा में आने का मकसद भी मिल जाएगा और जहरा की शफाअत भी मिल जाएगी। अगर हम यूरोप में रहकर इतना बड़ा कुर्बानी दे रहे हैं, पैसे खर्च कर रहे हैं, सेंटेंस बना रहे हैं, वक्त दे रहे हैं, मगर अगर हमारे किरदार में तजाद है तो हम हुसैनी नहीं है। मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। क्या हमारा किरदार है? मैं आज ही वकार भाई से बात हो रही थी और बातों से बात निकली, जुमे पे हम गए और खुशी भी हुई और अफसोस भी हुआ और आपकी जहमतों को भी मद्देनजर है रखा हुआ, लेकिन हमारी जिम्मेदारियां हैं। राजिक खुदा है, उसने रिस्क देना है,
हमने अपने आप को मेंटेन करना है। जुमे के ऊपर कम अहबाब थे हमारे जबकि ज्यादा होने चाहिए थे, और जुमा ही हमारा जो है वो मुबारक दिन है। देखिए राजिक खुदा है, हमने खुदा का काम लेना शुरू कर दिया। मैंने वो काम अपने जिम्मे लगा लिया है जो कि अल्लाह का काम है। तो जब मैं अल्लाह का काम करने लग गया हूं तो मेरा काम कौन करेगा? अब मैं नहीं कहता घरों में बैठ जाएं, लेकिन अपनी जिंदगी को ऐसा तकसीम करें, ऐसा जो है मुनज्जम करें कि वाजिबात भी अदा हो जाएं और दुनिया भी जो है वो चलती रहे। और इंशाल्लाह हो सकता है अगर हम उसको मेंटेन करें तो बात जो है वो आगे निकल गई। माजरत के साथ बात हो रही थी कि मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम सलाम इरशाद फरमाते हैं कि छोटों की इज्जत करो इसलिए कि उनकी नेकियां तुमसे, उनके गुनाह तुमसे कम। छोटों की इज्जत करो क्योंकि उनके गुनाह कम है, और बुजुर्गों की इज्जत करो, एहतराम करो क्योंकि उनकी नेकियां ज्यादा है। पॉजिटिव मौला फरमाते हैं कि नेगेटिव कभी सोच नहीं रखना, और जिसने नेगेटिव सोचा वो जो है वो गुमराह हुआ। पॉजिटिव सोचेंगे तो हम मंजिल तक पहुंचेंगे। और वही अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम हमें इरशाद फरमाते, एक साहिल ने सवाल किया और दस साहिलों ने एक ही सवाल किया। सवाल एक है, सवाल एक है, साहिल दस है। मैं वो सारे नहीं बयान करूंगा, वक्त जो है वो तेजी से गुजर रहा है। मौला इल्म बेहतर है कि दौलत? मौला इल्म बेहतर है कि दौलत? इमाम ने फरमाया इल्म बेहतर, और साथ में तशरीह भी फरमाई। इल्म इंसान को सही बनाता है और दौलत इंसान को बखील बनाती है। दूसरे ने पूछा मौला इल्म बेहतर है कि दौलत? इमाम ने कहा कि इल्म बेहतर है इसलिए कि इल्म तुम्हारी हिफाजत करता है, दौलत की तुम हिफाजत करो। क्या बात है, मौला इल्म बेहतर है कि दौलत? तीसरे ने पूछा, मौला ने कहा कि इल्म बेहतर है इसलिए कि इल्म खर्च करने से ज्यादा होता है। इल्म खर्च करने से ज्यादा होता है और दौलत खर्च करने से कम होती है। मौला इल्म बेहतर है कि दौलत? इमाम ने कहा कि इल्म इसलिए कि इल्म इंसान को अल्लाह की तरफ ले जाता है और दौलत इंसान को गुमराही की तरफ ले जाती है। इल्म करता है दुनिया में खुमैनी पैदा, इल्म करता है दुनिया में खुमैनी पैदा, जहल इंसान को सद्दाम बना देता। तो इल्म, और हमारे अहले बैत के मानने वाले मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरा मानने वाला जाहिल नहीं हो सकता, मेरा मानने वाला जाहिल नहीं हो सकता है, इसलिए कि हम बाबुल इल्म के मानने वाले हैं, मदीनतुल इल्म के मानने वाले हैं। तो जब हम मदीनतुल इल्म और बाबुल इल्म के मानने वाले हैं तो फिर हमें दुनिया की जरूरत ही क्या है? जहां पर मलाइका झुकते हैं वहां पर जब हमने सरे तस्लीम खम कर लिया है तो फिर हमें जो है वो ये दुश्वारियां और गुमराहियां क्यों है? जब अल्लाह हमें हदीस कुदसी में जो है वो बयान किया जाता है, बल्कि और भी कई जगहों के ऊपर, कि मुझे अफसोस होता है इंसान के ऊपर कि मौत का उसको यकीन है मगर फिर भी हंसी मजाक में जिंदगी गुजारता है। यकीन है कि वो मरने वाला है मगर फिर भी जो है वो वेस्ट कर रहा है टाइम, और उसको यकीन है कि मरना है
फिर भी जो है वो दौलत गमा रहा है, कमाना ही नहीं जमा कर रहा है। यकीन है कि हलाल मोहम्मद में हिसाब है और हराम मोहम्मद में एताब और एकाब है। जानता है कि आखिरत में मुझे हिसाब देना है, मगर फिर भी दौलतों के अंबार लगा रहा है, दौलत के पीछे भाग रहा है। तो अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब हमने माना है तो फिर मेरे अंदर तब्दीली आनी चाहिए, मेरे अंदर हुसैन का मिशन आना चाहिए। हुसैन ने कुर्बानी दी तो क्यों दी? क्या चाहता था यजीद और क्या चाहते थे हुसैन? यजीद चाहता था कि मां मां न रहे, बहन बहन न रहे। यजीद चाहता था कि कुरान ना पढ़ा जाए। यजीद चाहता था नामे खुदा ना लिया जाए। तो हुसैन ने कहा कि मैं माओं को ऐसी इज्जत दूंगा कि क्यामत तक की माएं जो हैं वो अजीम हो जाएंगी, बहनें अजीम हो जाएंगी। और हुसैन ने यही नहीं किया बल्कि इंसान को इंसान बनाया, हैवानियत से, गुमराही से इंसान को निकाला। तो वो गुमराही क्या है? गुमराही ये है कि मालिक का शुक्र अदा न करना, मालिक के एहसानों को याद न रखना। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा, मौला आप तो वारिस जन्नत हैं, जन्नत आपकी मिल्कियत है, मीरास है आपकी, तो आप इतने सुजूद करते हैं, इतनी नमाजें पढ़ते हैं। तो इमाम ने पलट कर जवाब दिया कि आप नहीं चाहते कि जिस अल्लाह ने हमें ये अजमत दी है हम उस अल्लाह का शुक्र अदा करें। अल्लाह को हमारी नमाजों की कोई जरूरत नहीं है, हमारी जकातों की कोई जरूरत नहीं है, मगर मासूम गुजर रहे थे तो एक घर के करीब से गुजरे तो वहां मौसीकी की आवाज आ रही, म्यूजिक की आवाज आ रही। तो इमाम ने, मासूम ने अपने गुलाम से पूछा कि ये बताओ कि ये जो घर है ये किसी आजाद का है या गुलाम का है? तो गुलाम ने कहा कि मौला ये आजाद है। कहा वाकई आजाद है, अगर गुलाम होता तो अपने रब की गुलामी में ये हराम काम ना करता। तो अब हम जिंदगी गुजार रहे हैं और ये देखना ये है कि हम आजाद हैं कि गुलाम हैं। हम दुनिया के गुलामी से तो आजाद हैं मगर हम रब के गुलाम हैं, अहले बैत के गुलाम हैं। और अहले बैत ने अगर कहा कि तुम ये रास्ते पे चलो, हम चल रहे हैं तो अहले बैत के मानने वाले हैं, और अगर हम नहीं चल रहे हैं तो हम अहले बैत के मानने वाले नहीं हैं। और ये अज़ा खाने बनाने का मकसद ये है कि अज़ा के साथ साथ हमें मिशन हुसैन भी मिले। वो मिशन हुसैन, हम रोते हैं कि नहीं रोते? अकबर की जवानी पे रोते हैं। कड़ियल जवान अकबर, अभी अभी दाढ़ी निकली माजरत के साथ, तो अकबर के रोने वाले के चेहरे के ऊपर दाढ़ी ना हो तो क्या फातिमा खुश होंगी? हम रोते हैं ज़ैनब की चादर छीनी गई तो मेरी मां और बहन के सर के ऊपर चादर ना हो, मेरी बेटी के सर के ऊपर चादर ना हो तो क्या जनाबे ज़हरा खुश होंगी? हम रोते हैं कि सजदे में हुसैन को शहीद किया गया तो हुसैन का नाम लेने वाला सजदा ही ना करे, क्या जनाबे ज़हरा खुश होंगी? जिस अजीम हुसैन को ज़हरा ने ऐसे पाला और पाल कर इस्लाम के लिए छोड़ दिया, उस हुसैन के अज़ा खाने में अगर हम हुसैनी बनकर नहीं आते हैं तो हम हुसैनी नहीं हैं। हमारे चेहरों के ऊपर भी वो हुसैनियत होनी चाहिए, हमारे सरों के ऊपर भी वो हुसैनियत होनी चाहिए। अगर वो हुसैनियत है तो हम वाकई हुसैनी हैं और शफाअत के हकदार हैं, और अगर नहीं है तो जैसे दूसरे आते हैं वैसे हम भी आते हैं। हुसैन कल भी गुजारिश की थी कि सर का एक बाल टूट जाता था, ज़हरा को सारी रात नींद नहीं आती। वो हुसैन मजबूर हुआ मदीना छोड़ने के लिए। मदीना छोड़ने के लिए जब मजबूर हुआ तो सबसे पहले अपने नाना के मजार गया।
वहां जहां कुरान की तिलावत सुबह शाम करते थे मौला हुसैन, कब्र रसूल के ऊपर आकर कुरान की तिलावत भी करते हैं और गिरिया भी करते हैं और कहते हैं नाना आपकी उम्मत हुसैन को मदीने में रहने नहीं दे रही। अल्लाह नाना से रुखसत हुए, भैया के मजार पे आए, ए हसन आप बड़ी मजलूमियत में दुनिया से गुजरे, भाई आप वो हैं कि जिनके जनाजे के ऊपर तीर चलते रहे, आज हुसैन को भी मजबूर कर दिया गया है कि नाना का मदीना छोड़ा जाए। भाई की कब्र से रुखसत हुए तो माँ के मजार के ऊपर आए, अम्मा तेरा हुसैन मजलूम हो गया है, अजर मदलता अम्मा नाना का नवासा मजलूम हो गया है, अम्मा हुसैन को मदीने में रहना दुश्वार हो गया, अम्मा मैं तेरी कब्र को छोड़कर जा रहा हूं। कब्र में जलजला आया और आवाज आई, ए हुसैन बेटा याद रखना तूने मदीना छोड़ना है, तेरी माँ ने कब्र को छोड़ना है। बेटा ये हो नहीं सकता, तू सफर पे जाए और तेरी माँ तेरे साथ ना हो। हुसैन अपनी अम्मा के मजार से रुखसत हुए और घर में तशरीफ लाते हैं और काफिला जो है वो तैयार हो चुका होता है। जनाबे ज़ैनब सल्लल्लाहु अलैहा बहुत अजीम बीबी है, वो बीवी जनाबे हुसैन से कहती है भैया मैं भी आपके साथ जाना चाहती हूँ। तो जनाबे हुसैन अपनी बहन से कहते हैं ए ज़ैनब आपके हाकिम अब्दुल्ला हैं मेरी माँ और बहनों, शोहर के अक्त में जब आ जाओ तो हुसैन की बहन की सुन्नत को अदा करो कि हुसैन की बहन जब चाहती है कि भाई के साथ सफर पे जाए तो हुसैन ने कहा नहीं तुम्हारा हाकिम तुम्हारा शोहर है, तुम जब तक अपने शोहर से इजाजत नहीं लोगे मैं आपको साथ नहीं ले जाऊंगा। जनाबे ज़ैनब ने किस हाल में इजाजत ली वो कभी गुजारिश करूंगा कि जनाबे ज़ैनब अपने घर में जाती हैं और घर में जाने के बाद फर्श के ऊपर बैठ जाती हैं, अब्दुल्ला इलालत की आलम में बिस्तर में जो है वो गशी तारी है, जब आंख खुली तो देखा जहरा की बेटी जमीन के ऊपर बैठी हुई है और पूछा ऐ जहरा की बेटी कौन सी जो है वो मुश्किल और मुसीबत कि आप फर्श के ऊपर बैठी है। जनाबे ज़ैनब ने कहा ए अब्दुल्ला मैं आज कनीज बनकर आई हूं, मैं आज साइला बनकर आई हूं, मेरा भाई सफर के लिए तैयार है। ज़ैनब अपने भाई के साथ सफर के लिए जाना चाहती है। अजरकुम अल्लाह खुदा किसी गम में ना रुलाए सिवाय गम आले मोहम्मद के, और मेरी माँ और बहनों को अल्लाह ज़ैनब की सुन्नत और सीरत अता फरमा। और ये आंसू बड़े कीमती आंसू हैं और इन आंसुओं के बहते हुए अगर दुआएं मांगी जाए तो कबूल होती है, और दुआ मांगेंगे जितने भी अहबाब यहाँ हैं किसी भी मुश्किल में तो ज़ैनब के सदके मुश्किलें आसान हो। अजरकुम अल्लाह जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आते हैं, तैयारियां हो जाती हैं। तैयारियां जब हो जाती हैं तो एक बहन है कि जो चचा के पास जाकर भतीजी चचा के पास जाकर ये पूछती है चचा मेरा भी नाम इस फहरिस्त में है। अजरकुमल्लाह जनाबे अब्बास रोते भी हैं और सुगरा को देखते भी हैं और कहते हैं कि नहीं सुगरा इसमें तुम्हारा कोई नाम नहीं है। तो जनाबे सुगरा कहती हैं बाबा सब तो जा रहे हैं, क्या सुगरा मदीने में अकेले रह जाएगी। अजरकुमल्लाह या ज़हरा खुदा किसी गम में ना रुलाए सिवाय गम आले मोहम्मद। ये काफिला रवाना हुआ और ये काफिला किसका काफिला है, चंद बीबियों का और चंद बच्चों का और चंद बुजुर्गों का।
और ये काफिला क्यों रवाना हुआ है? नबी का लाल फरमाता है, मैं सिर्फ और सिर्फ नाना की उम्मत की इस्लाह के लिए खारिज हुआ हूँ, मदीना को छोड़ा है सिर्फ नाना की उम्मत की इस्लाह करने के लिए, मैंने अपने जद का मदीना छोड़ा है। और उस मदीने से निकलते वक्त हुसैन ने कुछ ऐसी शीशियां तैयार की कि दीन मुहम्मदी के ऊपर जब हर्ब आया तो दीन मुहम्मदी ने कुरान ने हुसैन को पुकारा और कहा कि ऐ हुसैन आप मेरे बचपन के साथी हो, ऐ हुसैन आज मेरी जेर और जबर को मिटाने की कोशिशें की जा रही हैं। हुसैन ने कहा ऐ मेरे नाना के दीन और ऐ कुरान, मैं तुमको ऐसे बचाऊंगा, अपने खून से तुम्हें ऐसे बचाऊंगा कि क्यामत तक कोई मिटाने वाला नहीं उठेगा। अजादारों, हुसैन ने दीन के बचाने के लिए कुछ इंतजाम किया, कुछ खून की शीशियां ली, कभी जवानी का खून लिया, कभी चश्मा है असगर की खून का सहारा लिया, और कभी जो है वो बीमार आबिद का सहारा लिया, कभी ओनो मोहम्मद का सहारा लिया। ये सारी चीजें जो है वो लेकर जब तैयार हुए तो दीन मोहम्मदी ने कहा है हुसैन खून की जरूरत पड़ी तो खून का इंतजाम तो कर लिया, मगर हुसैन अगर मुझे कहीं पट्टियां बांधनी पड़ गई तो आप कहां से इंतजाम करोगे? जनाबे हुसैन खामोश हुए, जनाबे ज़ैनब ने आवाज दी, ऐ हुसैन, ऐ भैया, अरे भैया आपने अगर खून देने का इंतजाम कर लिया है तो ज़ैनब भी बूदराब की बेटी है, ज़ैनब दीन मुहम्मदी को पट्टियां ऐसे बांधेगी, भैया मेरी चादर रहे ना रहे, मेरी रिदा ना रहे रहे ना रहे, मैं बेरिदा शाम के बाजारों में, कुवे के बाजारों में, यजीद के दरबारों में खुतबे दे देकर और अपनी रिदा दीन के ऊपर कुर्बान करके दीन मुहम्मदी को बचाऊंगी। खुदा हमारी इस कलील इबादत को अपनी बारगाह में मंजूर और मकबूल फरमा, या अल्लाह इस आज़ादारी से हमारे जितने भी गुनाहान कबीरा सगीरा है उनको माफ़ फरमा, हमारे नौजवानों को सीरत अली अकबर नसीब फरमा, बच्चों की हिफाजत फरमा, हमारे माओं और बहनों को हया और इफ़्फ़त नसीब फरमा, ये मोमिनी मोमिनात ने हमारे दिल में दुआएं लगाई शरा के नज़दीक दुरूद से उनको पूरा फरमा, जो भी औलाद हैं या अल्लाह रुबाब की उजड़ी हुई मौत का वास्ता उनको औलाद नरीना अता फरमा, या अल्लाह जो मकरूज़ हैं उनको कर्ज़े से निजात अता फरमा, या अल्लाह जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमा, जो मुश्किलों में हैं उनकी मुश्किलों को आसान फरमा, या अल्लाह शियान हैदर करार जहाँ जहाँ मजलूम हैं या अल्लाह उनको जुल्म से निजात अता फरमा, इमाम ज़माना का ज़ुहूर जल्द फरमा, उनकी आवाज़ में लब्बैक कहने की तौफीक इनायत फरमा, मातमे हुसैन।